तो फाइनली दोस्तों यहाँ पे जो दो सबवूफर है, एक डॉगी साउंड और एक स्वीटन, इन दोनों सबवूफर एक एक सबवूफर के साथ दो बुक सेल्फ मैं कनेक्शन करके इस एम्पलीफायर के साथ साउंड टेस्ट करके आप लोगों को सुनाऊंगा। और पता नहीं कैसे क्वालिटी आएगा, आप लोग ज़रूर हेडफोन यूज़ कीजिएगा। मैं एक बार स्वीटन को प्ले करूँगा और दूसरे और एक बार डॉगी साउंड को प्ले करूँगा। तो पहले मैं स्वीटन को प्ले करता हूँ और सुनाने की कोशिश करता हूँ। यह अभी बंद है। म्यूजिक को मैं यहाँ पे पॉज कर दिया हूँ और सबवूफर को चेंज कर रहा हूँ। यहाँ पे तो बैक साइड के जो टर्मिनल है, मैं स्वीटन को खोल के यहाँ पे डॉगी में कनेक्ट कर रहा हूँ, लेफ्ट और राइट, ब्लैक एंड रेड। तो मैं यहाँ पे डॉगी साउंड के सबवूफर के साथ कनेक्शन कर दिया हूँ। अब म्यूजिक को प्ले करके देखते हैं। आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आपको कौन सा साउंड टेस्ट बेस्ट लगा, डॉगी साउंड का या स्वीटन का। पर मुझे पता नहीं कैसा साउंड टेस्ट आया है, रिकॉर्डिंग साउंड। तो जितना हो सके उतना मैं रिकॉर्ड किया। बाकी आप लोग कमेंट करके बताइएगा कि आपका कौन सा साउंड सुनने में अच्छा लगा। और सच कहूँ तो दोस्तों, ऐसे साउंड टेस्ट की वीडियो करके कुछ भी पता नहीं चलता है। आप लोग आइए मेरे शॉप में, आइए, आके खुद बैठ के सुनिए, म्यूजिक को फील कीजिए, फिर आपको पता चलेगा इसकी क्वालिटी कौन सा बेस्ट है। तो मैं कैनिंग वेस्ट बंगाल में रहता हूँ। मेरे शॉप में आने के लिए मुझसे कांटेक्ट कीजिएगा, व्हाट्सएप में मैसेज कीजिएगा, मैं लाइव लोकेशन शेयर कर दूँगा। और इसके अलावा गूगल मैप पे भी मेरा एड्रेस अपलोडेड है, इसलिए आप गूगल मैप पे जाइए, दीप्ति इलेक्ट्रॉनिक्स सर्च कीजिए, वहाँ पे भी मेरा एड्रेस, दुकान का फ़ोटो, सेव, सब कुछ आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों इतना ही था साउंड टेस्ट की वीडियो। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कैसा लगा। थैंक यू।